सर्दियों में खांसी जुकाम आम समस्या है। आज मैं आपको बताऊंगा एक ऐसा आसान और असरदार आयुर्वेदिक नुस्खा जो घर बैठे तुरंत आराम देगा। सामग्री: ताजा अदरक 1 इंच का टुकड़ा, कद्दूकस किया हुआ। शुद्ध शहद 1 चम्मच। नींबू का रस 1 चम्मच। गुनगुना पानी 1 गिलास। बनाने व सेवन विधि: अदरक को गुनगुने पानी में 5 मिनट उबालें। ठंडा होने पर नींबू और शहद मिलाएं। दिन में 2-3 बार धीरे धीरे पिए। आयुर्वेदिक फायदे: खांसी और जुकाम में तुरंत राहत, गले की खराश कम करता है, रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाता है, पाचन में सहायक। प्राकृतिक और सुरक्षित उपाय: अगर ये नुस्खा आपको पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें और चैनल आयुर्वेदिक ज्ञान को सब्सक्राइब करें। कमेंट में लिखें, धन्यवाद आयुर्वेद।